लास्ट यूनिट गुड ही क्या सर मॉर्निंग. जी? यस दिस इज द लास्ट यूनिट. सो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वी आर गोइंग टू स्टार्ट द लास्ट यूनिट ऑफ योर सब्जेक्ट दैट इज मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस. द टॉपिक और नेम ऑफ द यूनिट इज मशीनिंग और मेटल कटिंग, वेयर वी हैव टू अंडरस्टैंड द बेसिक प्रिंसिपल ऑफ मशीनिंग. We have to understand about the various kinds of machine tools and the operations performed over those machine tools. In the very first lecture of the manufacturing process, I told you that there are four important methods of manufacturing. Number one, casting or foundry process. Second one is fabrication or welding processes. Third is metal forming processes. And fourth method of manufacturing is the machining or metal cutting. Till date, or so far, you have studied three kinds of manufacturing methods. That means we have studied what is casting, what is welding, what is metal forming, what is sheet forming also. So this is the last type of machining method, manufacturing method. Now, there is some difference between machining or metal cutting and the other methods of manufacturing. In machining or metal cutting, as the name indicates, some portion or some amount of the workpiece is removed by using a cutting tool in the form of a chip, which does not happen in any case in either of the three manufacturing processes which we have discussed so far. Like this does not happen in casting, welding, and fabrication, the metal forming. So the machining or metal cutting is the method, manufacturing method, in which some amount of material is removed from the workpiece in the form of chips by using a cutting tool. And the operation is performed on a machine which is known as machine tool. The machines used for performing machining or metal cutting operations are known as metal cutting or machining. You can imagine a drilling machine. You might have seen the top drilling operation being performed in the workshop when you visited the workshop there. Okay. So drilling is an operation in which we make a kind of hole of certain diameter and certain length in a workpiece by removing excess amount of the material from the workpiece. So drilling is a type of machining operation. The tool or drill bit which performs the operation is a cutting tool used in that case. And that operation is performed on a drilling machine. So drilling machine is a machine tool used for performing drilling operation. Okay. So this is the basic introduction about machining or metal cutting. That means in this case, excess amount of the workpiece material is removed from the workpiece using a cutting tool. And this operation is performed on a machine known as machine tool. Excess amount of the material is removed in the form of chips. And for removing the chips from the workpiece, we use a cutting tool. So machine tool has to provide arrangement for holding and supporting the workpiece as well as the cutting tool. It is the machine tool or machine used for machining, which provide relative motion between the workpiece and the cutting tool. So we will understand all these things in the slides. Consider this slide first. You can see a figure in this slide. This is a figure of a workpiece being turned on a lathe machine. यहाँ पे आपको जो गोल दिख रहा है, this is a work holding device which is basically a chuck in which this workpiece has been mounted. Okay. This workpiece is being supported from this other end by using a work supporting device. Tool is performing, you can see some shiny surface here. So this is only because this much length of the workpiece has been machined by using a cutting tool which is mounted over this device. This device is known as tool post, and cutting tool is mounted here. Okay. So similarly, in other machining, there are various kinds of machining operations in which
we remove excess amount of the workpiece from the cutting tool in the form of chips. You can see different types of chips, okay, spread over the this headstock, this tool post and the cross slide. यहाँ पे आपको यहाँ पे दिख रही होंगी. So in this manufacturing method, excess material is removed from the workpiece in the form of chips to give it final shape and size. ठीक है ना. हम जो भी वर्कपीस लेते हैं उसके ऊपर कुछ ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं और उसको कुछ नई शेप और साइज देते हैं, इसलिए लिखा गया है वी गिव इट फाइनल शेप एंड साइज साइज टू द वर्कपीस. नाउ इट इज नॉट नेसेसरी दैट आफ्टर परफॉर्मिंग दिस ऑपरेशन दिस वर्कपीस मे गेट इट्स फाइनल शेप एंड साइज. इट मे हैपन द वर्कपीस विच इज बीइंग मशीन ऑन अ लेथ मशीन एज इन दिस केस दिस वर्कपीस कैन फर्दर बी मशीन ऑन अनदर मशीन ऑल्सो. But whatever operation which we wanted to perform on this lathe machine, we will complete on this machine tool itself. That's why it is written that the workpiece is given final shape and size. ये कोई जरूरी नहीं है कि वर्कपीस को जब बिल्कुल फाइनल शेप और साइज दे तभी वो मशीनिंग ऑपरेशन हो. ये वर्कपीस लेथ मशीन पर माउंट किया गया है. हमने यहाँ पे वर्कपीस से एक्सेस मटीरियल चिप्स के रूप में यहाँ पे निकाला है, इसलिए इस मशीन पे जो ऑपरेशन होना था वो हो गया. अब ये इसका फाइनल ऑपरेशन है, ठीक है. लेकिन यहाँ से जो प्रोडक्ट होगा, जो मशीन वर्कपीस यहाँ से निकलेगा, उसको हम दूसरी मशीन पे ले जाके अलग से ऑपरेशन भी कर सकते हैं. वो ऑपरेशन उस मशीन पे किए जाएंगे और उस मशीन उस वर्कपीस को फाइनल शेप और साइज देगा, ठीक है ना. तो ऐसा नहीं है कि हम सीधे सीधे इस मशीन को वर्कपीस को जो हमने मशीन टूल पर बनाया है उसको फाइनली इस्तेमाल कर मतलब मशीन करके उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई जरूरी नहीं होता है. ऑपरेशन इज डन ऑन अ मशीन टूल. इसका मतलब होता है कि वॉट एवर मशीन विच वी आर गोइंग टू यूज फॉर परफॉर्मिंग मेटल कटिंग ऑपरेशन दैट मशीन इज नोन एज अ मशीन टूल. आपको याद होगा मैंने शुरुआत में बोला था कि वॉट एवर मशीन विच आर यूज फॉर मेटल कटिंग ऑपरेशन ओनली दोज मशीन आर नोन एज मशीन टूल्स. Rest of the machines used for manufacturing purpose are simply known as machines. That means welding machine, casting machine, okay na, rolling machine. तो इनको कभी machine tool नहीं बोला गया, ये simply machine कहलाती हैं. लेकिन जो machine metal cutting में इस्तेमाल होती है, like lathe machine, milling machine, drilling machine, इनको अपन क्या बोलते हैं? Machine tool. ठीक, पूरी की पूरी जो मशीन रहती है दैट इज नोन एज मशीन टूल. वो क्यों कहलाती है उसको अपन बाद में डिस्कस करते हैं. मटेरियल इज कट बाय अ कटिंग टूल. मतलब क्या हुआ, ऑन अ मशीन टूल वी विल माउंट अ वर्कपीस एंड वी माउंट अ कटिंग टूल आल्सो. देन द मोशन बिटवीन द कटिंग टूल एंड वर्कपीस विल बी प्रोवाइडेड बाय द मशीन टूल. कंसीडर दिस केस, दिस इज अ केस ऑफ अ लेथ मशीन. In which this workpiece has been mounted on the work holding device headstock on the headstock of the lathe machine, and cutting tool is mounted on the tool post. Now, in this case, this workpiece is having rotary motion. Again, it is rotating about its own axis, and the tool is moving in a length direction of the workpiece along the length axis of the workpiece. So, these two motions, rotation of the workpiece as well as movement of the cutting tool, will be provided by the machine tool. Okay. So cutting tool is a device which is in direct contact with the workpiece, and the cutting tool removes the excess material from the workpiece in the form of chips, and machine tool is the device over which on which we will perform the machining operation. It is the machine tool which will hold workpiece and cutting tool in its respective positions, and it will provide motion for performing machining operation टू वर्कपीस एंड द कटिंग टूल. तो यहाँ समझना जरूरी है, ठीक है ना. मशीन टूल पूरी की पूरी मशीन है और कटिंग टूल सिर्फ यहाँ पे जो लगा हुआ टूल जो कि वर्कपीस के कॉन्टेक्ट में है और चिप यहाँ पे निकाल रहा है, कट कर रहा है, वो यहाँ पे कटिंग टूल है. तो यू शुड नॉट कन्फ्यूज बिटवीन टू दिस टू वर्ड्स मशीन टूल एंड कटिंग टूल. ये दोनों डिफरेंट चीज हैं. कटिंग टूल मशीन टूल में लगता है और कटिंग टूल के द्वारा मशीनिंग होती है. कटिंग टूल ही चिप्स रिमूव करता है और मशीन टूल पूरी की पूरी मशीन है जिसपे अपन कटिंग टूल को भी माउंट करेंगे, वर्कपीस को भी माउंट करेंगे, और मशीन टूल ही वहाँ पे फिर वर्कपीस और
कटिंग टूल के बीच में रिलेटिव मोशन प्रोवाइड करता है. ओके, मशीन टूल प्रोवाइड्स नेसेसरी अरेंजमेंट फॉर होल्डिंग द वर्कपीस एंड द कटिंग टूल फॉर प्रोवाइडिंग रिलेटिव मोशन बिटवीन द कटिंग टूल एंड द वर्कपीस. तो आपको यदि इस स्लाइड में कुछ समझ में नहीं आया है तो आप यहाँ पे क्वेश्चन करके पूछ सकते हैं, अदरवाइज अपन आगे चलते हैं. एनी क्वेश्चन? नो क्वेश्चन, वी विल मूव फॉरवर्ड. नो सर, जैसे अपने को जैसे कोई मेटल काट का अलग ही करना है तो सर उसको इसमें नहीं करेंगे क्या, मशीनिंग में? नहीं, उसके लिए अलग प्रकार की मशीन होती है. स्वयंग आप बोल रहे हैं जिसमें कट करके अपन अलग करते हैं, वो स्वयंग मशीन है. SEWING कहलाता, स्वयंग ऑपरेशन कहलाता है. ठीक है ना? जैसे जो सीएनसी आपने, वगैरह जो मशीन है. नहीं, CNC कंप्यूटर न्यूमेरिक कंट्रोल, तो वो न्यूमेरिकल कंट्रोल है. दैट कैन बी अप्लाइड फॉर मिलिंग मशीन, ड्रिलिंग मशीन, किसी टाइप की मशीन अपन उसको कर सकते हो. ठीक है, वो तो मशीन को कंट्रोल करने का तरीका है, लेकिन जो कट करने का अलग पोर्शन है वो लेथ मशीन पर भी हो सकता है. वो ऑपरेशन कहलाता है पार्टिंग ऑफ. ठीक है ना? वो दूसरी मशीन पर भी किया जा सकता है, पावर सॉ मशीन भी होती हैं, तो कट भी कर सकते हैं. यहाँ पे अपना पर्पज क्या है, जैसे इसमें अपन सिलिंड्रिकल सरफेस बना रहे हैं, तो लेथ मशीन का जो ऑपरेशन है कुछ अलग प्रकार का होगा, मिलिंग मशीन का ऑपरेशन कुछ अलग प्रकार का होगा, ड्रिलिंग मशीन का ऑपरेशन कुछ अलग प्रकार का होगा. लेकिन ये सारे के सारे मशीन टूल्स हैं और ये मशीन टूल्स मशीनिंग ऑपरेशन परफॉर्म कर रही होती है. ठीक है? ओके सर. अब नाउ यू, इन दिस फिगर यू कैन सी अ मशीन टूल. यहाँ पर मैंने आपको एक मशीन टूल दिखाई है जो कि बेसिकली लेथ है. इसको अपन लेथ भी लिख सकते हैं, लेथ मशीन भी लिख सकते हैं, और ये मशीन टूल है. अब मशीन टूल क्यों बोलते हैं, तो इसका एक बेसिक रीजन मैं आपको भी यहाँ पर समझाता हूँ. मशीन टूल आर द डिवाइसेस विच आर एबल टू प्रोड्यूस इट्स ओन कंपोनेंट. ध्यान से सुनना बहुत अच्छे से. मशीन टूल वो डिवाइस हैं जो उस माने जिस जिस पार्ट से ये बनी हुई हैं, वो सारे के सारे पार्ट किसी न किसी मशीन टूल पर प्रोड्यूस किए जा सकते हैं. जैसे आप ये देखो, ये यहाँ पे आपको एक चक दिख रहा होगा. चक इज वर्क होल्डिंग डिवाइस. ठीक है ना? अब चक को आपने इनिशियली बनाया होगा कास्टिंग से. ठीक है ना? लेकिन बाद में इसकी जब फिनिशिंग हुई होगी तो मशीनिंग पे हुई होगी, किसी मशीन टूल पे हुई होगी. ठीक है? आपको ये हैंडल दिख रहा है, आपको ये व्हील दिख रहा है, आपको स्क्रू दिख रहा है, यहाँ पे आपकी रॉड दिख रही होगी. तो दीज पार्ट्स कैन बी मशीन्ड ऑन अ मशीन, मतलब ऑन अ मशीन व्हिच इज यूज्ड फॉर मशीनिंग पर्पस. दैट्स व्हाई इट इज सेड दैट अ मशीन टूल इज अ डिवाइस व्हिच इज एबल टू प्रोड्यूस इट्स ओन कंपोनेंट. ठीक है ना? और ये बुक में तो लिखा गया कि इट कैन रिप्रोड्यूस इटसेल्फ. तो ये इट इज नॉट नेसेसरी दैट ऑल द पार्ट्स ऑफ द सेम मशीन टूल कैन बी मशीन्ड ऑन दिस. That means, यदि मैं ये नहीं बोल सकता हूँ कि इसमें जितने भी पार्ट्स हैं सारे के सारे लेथ मशीन में बने होंगे, लेकिन वो कहीं ना कहीं किसी न किसी मशीन टूल के थ्रू बनाए गए होंगे. जैसे आपको सबसे पहले नीचे एक बेड दिख रहा होगा, ये लेग दिख रहे होंगे या बेड दिख रहा होगा, तो ये कास्टिंग से तैयार किया गया है, लेकिन उसकी जो फिनिशिंग हुई वो किसी न किसी मशीन टूल पर की गई है. मतलब उस पर अपन ने कटिंग वगैरह जो की होगी किसी मशीन पर की गई हो जिसमें मशीनिंग ऑपरेशन हो रहा होगा. इसलिए जो मशीन टूल होती हैं, ये बोला गया उनके बारे में कि दीज आर एबल टू रिप्रोड्यूस देमसेल्फ, और द पार्ट्स ऑफ लेथ ऑफ मशीन टूल कैन बी मशीन्ड और प्रोड्यूस ऑन अ मशीन व्हिच इज यूज्ड फॉर परफॉर्मिंग मशीनिंग ऑपरेशन. ठीक है? अब इसके अलावा क्या होता है, दीज आर द पावर ड्रिवन डिवाइसेस मोस्टली नाउ डेज. पुराने समय में तो वो स्टीम्स ऑपरेट हो सकती थी, मैनुअली ऑपरेट हो सकती थी, बट इन मॉडर्न टाइम्स ऑल दीज मशीन्स आर पावर ड्रिवन. मोस्टली इलेक्ट्रिकल पावर इज यूज फॉर ऑपरेटिंग द मशीन. अब उसमें जो एक्चुएटिंग मैकेनिज्म हो सकती है, दैट कैन बी ऑपरेटेड बाई मैकेनिकल मीन्स और बाई हाइड्रोलिक मीन्स. ठीक है? इसमें नॉर्मली गियर वगैरह लेते हैं मैकेनिक मीन्स को मोशन को ट्रांसपोर्ट करने के लिए. यहाँ पे इसमें कहीं पे एक मोटर लगी होती है, मोटर के बेल्ट के थ्रू अपन पावर ट्रांसमिट करते हैं यहाँ पे हेड स्टॉक को. हेड स्टॉक से इसका स्पिंडल मूव होता है, स्पिंडल के आगे ये चक लगा होता है, तो ये चक रोटेट होने लगता है, और चक के अंदर अपन वर्क पीस लगाते तो वर्क पीस रोटेट होने लगता है. ठीक है ना? तो ये जो मशीन टूल होती है ये अपने आप को रिप्रोड्यूस कर सकती हैं. ठीक है ना? ये पावर ड्रिवन डिवाइसेस हैं. ठीक है? और ये किसके काम में आती हैं, परफॉर्मिंग मशीनिंग ऑपरेशन और मेटल कटिंग ऑपरेशन, ये ध्यान रखना. कास्टिंग मशीन कटिंग के काम में नहीं आती है. ठीक है? आपका ये जो होता है क्या बोलते हैं रोलिंग, वो कटिंग के काम में नहीं आता, फोर्जिंग कटिंग के काम में नहीं आता है. सीट मेटल में आपको कुछ ऑपरेशन देखेंगे कट होती हुई, लेकिन उसमें चिप्स प्रोड्यूस नहीं होती हैं,
आप वहाँ पे पंचिंग कर सकते हो, ब्लैंकिंग कर सकते हो, बट ही कैन नॉट प्रोड्यूस चिप्स. दैट्स वाई शीट मेटल ऑपरेशन इज नॉट कंसिडर्ड एज मशीनिंग ऑपरेशन. ओनली दिस टाइप ऑफ ऑपरेशन लाइक ऑपरेशन परफॉर्म ऑन अ लेथ मशीन, मिलिंग मशीन, ड्रिलिंग मशीन, ग्राइंडिंग मशीन, शेपिंग मशीन, ब्रोचिंग मशीन, ये सारे के सारे ऑपरेशन मशीनिंग ऑपरेशन होते हैं. नाउ दिस इज द फिगर, थ्री डायमेंशनल फिगर ऑफ अ लेथ मशीन. हियर यू कैन सी वेरियस पार्ट्स. ये उसका लेग हो जाएगा, फिर ये यहाँ पे कास्टिंग है जिसके ऊपर ऑपरेटिव एलिमेंट सपोर्टेड है, वो बेड हो जाएगा. बेड के ऊपर एक आपको एक ग्रे कलर का पार्ट दिख रहा होगा जी, कि यहाँ से यहाँ तक फैला, ये स्लाइड वेज है. उस स्लाइड वेज के ऊपर ये पूरा का पूरा कंप्लीट पार्ट स्लाइड होता है, दिस इज नोन एज कैरेज. इसी स्लाइड वेज के ऊपर पीछे की तरफ ये आता है जो पार्ट कहलाता है टेल स्टॉक. यहाँ पे बेड के ऊपर एक चीज लगी हुई है, ये पूरा का पूरा पार्ट कहलाता है हेड स्टॉक. हेड स्टॉक में स्पिंडल लगा होता है, स्पिंडल के आगे अपन वर्क होल्डिंग डिवाइस लगाते हैं. वर्क होल्डिंग डिवाइस कैन बी अ चक, कैन बी अ फेस प्लेट, ठीक है ना. इसके अलावा यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट पार्ट आपको दिख रहा है, एक स्क्रू है जिसको लीड स्क्रू बोला गया है, और एक रॉड भी जिसको फीड रॉड बोला गई है यहाँ पे. उसी प्रकार से अपन इसका टू डायमेंशनल फिगर देख सकते हैं, मतलब आप इसको बनाओगे तो इस टाइप से बना सकते हो. हेड स्टॉक, टेल स्टॉक, ठीक है ना. देन कैरेज, इसमें कैरेज कहीं लिखा नहीं है, लेकिन ये कैरेज है पूरा का पूरा पोर्शन, ठीक है ना. ये कूलेंट है, कूलेंट सप्लाई करने के लिए मैकेनिज्म है, ठीक है. और अब इसके अंदर गियर लीवर्स हैं, लेकिन अंदर ही पूरा का पूरा कंप्लीट आप इसको हेड स्टॉक मानिए. सो वी कैन हैव एन आइडिया अबाउट अ लेथ मशीन, जिसका अपन ने 3D फिगर देखा, 2D फिगर भी देखा. इसी प्रकार से ये 2D फिगर है इसका ऑफ मिलिंग मशीन. ये एक हॉरिजॉन्टल मिलिंग मशीन है. हॉरिजॉन्टल इसलिए क्योंकि यहाँ पे ये लगा हुआ है कटर, कटिंग टूल, इट इज नोन एज कटर. द कटिंग टूल इज इन दिस केस इज अ सिंगल पॉइंट कटिंग टूल, उसका सिर्फ एक कटिंग एज होता है. बट द कटिंग टूल यूज इन दिस केस इज अ मल्टी पॉइंट कटिंग टूल. यहाँ पे इसकी पेरिफेरी में कटिंग एजेस बने होते हैं, ठीक है ना. और इसका एक्सिस कैसा है, द एक्सिस ऑफ दिस मिलिंग कटर इज इन हॉरिजॉन्टल पोजीशन, दैट्स व्हाई दिस मशीन इज नोन एज अ हॉरिजॉन्टल मिलिंग मशीन. यू कैन सी टू व्यूज ऑफ अ मिलिंग मशीन, फ्रंट व्यू एंड साइड व्यू, ठीक है ना. दिस इज द मशीन टेबल व्हिच यू कैन सी हियर. ऑन द मशीन टेबल वी माउंट द मशीन वाइस ऑन व्हिच द वर्क पीस इज हेल्ड. ये मशीन टेबल है, मशीन बाइस उसके बीच में टी स्लॉट्स में लगी हुई है, और उसके मशीन बाइस के बीच में अपन ने क्या लगाया हुआ है, जो आपको दिखा रहा है यहाँ पे 2D फिगर, ये वर्क पीस है. अब इस वर्क पीस को हमें तीन डायरेक्शन मूवमेंट देना पड़ता है, वर्टिकल अप एंड डाउन, क्रॉस में और लॉन्गिट्यूडनल. तो तीन चीज़ें यहाँ पे होती हैं. एक नी मैकेनिज्म है, ये एलिवेटिंग स्क्रू है, ठीक है. इस एलिवेटिंग स्क्रू थ्री सैंडल को घुमा के अपन क्या कर सकते हैं, नी को अप एंड डाउन कर सकते हैं. व्हेन यू मूव दिस नी, सिंस टेबल इज माउंटेड ओवर द नी एंड वर्कपीस इज माउंटेड ओवर द टेबल, दैट्स व्हाई व्हेन वी मूव दिस नी इन वर्टिकल अप एंड डाउन डायरेक्शन, देन द होल वर्कपीस मूव्स इन अप एंड डाउन डायरेक्शन. ओके, दैट मीन्स इट इज हैविंग वर्टिकल मोशन. सो फॉर प्रोवाइडिंग वर्टिकल मोशन इन केस ऑफ अ मिलिंग मशीन वी यूज नी. सिमिलरली फॉर मूविंग इट इन दिस डायरेक्शन वी यूज दिस क्रॉस ट्रेवर्स हैंडल. इसको अपन घुमाते हैं तो ये पूरी की पूरी ये टेबल माउंट होती है किसके ऊपर, सैडल के ऊपर, तो वो यहाँ पे मूव करता है इन दिस डायरेक्शन. और जब लॉन्गिट्यूडनल मूव करता है तो हम इस व्हील को घुमाते हैं और ये लॉन्गिट्यूडनल मूवमेंट करने लगता है. दैट मीन्स वी कैन प्रोवाइड दिस वर्क पीस मूवमेंट इन थ्री डायरेक्शन. ये कटिंग टूल इस केस में अपने जगह पर फिक्स रहता है, रोटेट करता है, तो हम वर्क पीस को ऊपर की तरफ लाते हैं, मशीनिंग यहाँ पर करा लेते हैं, ठीक है ना. सो दिस इज द ब्रीफ इंट्रोडक्शन अबाउट मशीन टूल. मशीन टूल आर द डिवाइसेज विच वी यूज फॉर परफॉर्मिंग मशीनिंग ऑपरेशन. ये पूरी की पूरी डिवाइस का नाम मशीन टूल है, और इस डिवाइस पे कहीं पे कटिंग टूल लगता है, ठीक है ना. अब यहाँ पे आप कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हो, व्हाट इज मशीनिंग, व्हाट इज अ मशीन टूल. इनकेस किसी को कोई डाउट हो तो आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं अनम्यूट करके. नो सर, कोई डाउट नहीं किसी को भी. सुमित विश्वकर्मा, रोल नंबर 107, अनम्यूट करो अपने आप को. रोल नंबर 107, सुमित विश्वकर्मा. हेलो सर, बोलो. मैं इसलिए लेट मत आप तुमसे नहीं पूछ रहा हूँ, मैं 107 से पूछ रहा हूँ. एक्चुअली तुम लोग तो सुन रहे हैं, कुछ लोग क्या है. यस सर, यस सर. सुमित, हाँ बोलो बेटा, कोई डाउट है. सर थोड़ा लेट मशीन बता दीजिए. तो पूछना चाहिए ना क्वेश्चन बेटा, मैं मुझे पता है कि सब लोग नहीं सुनते हैं ध्यान से. मेरा नेटवर्क थोड़ा इशू चल रहा है. संस्कार सिसोदिया, रोल नंबर 94.
डू यू हैव एनी डाउट? जो अपन ने अभी तक मैंने समझाया आपको उसमें कोई डाउट है क्या? देखो सब सो रहे हैं, संस्कार से सो दिया। सतीश मालवीय रोल नंबर 97। यस सर। कोई डाउट तो नहीं है? अलर्ट रहो बेटे, पढ़ते रहो मेरा। ठीक है मैं बताता हूँ। हाँ बोलो, क्वेश्चन कौन सा है आपका? सर जो लेट मशीन है अब वो तो अपन मशीन, हम तो एक हल्का सा आइडिया दिया है मैंने आपको अभी, अभी अपन डिटेल में पढ़ेंगे उसको कि मशीन टूल क्या होती है, वो अपन यहाँ से समझने की कोशिश कर रहे हैं। ये पूरी की पूरी लेथ मशीन है, यहाँ पे चक इस्तेमाल किया जाता है वर्कपीस को होल्ड करने के लिए, और ये माउंट होता है किसके ऊपर? स्पिंडल के ऊपर। स्पिंडल को रोटेशन मिलता है, इसके अंदर गियर मैकेनिज्म लगा रहता है, पूरी की पूरी पार्ट कहलाता है हेड स्टॉक। हेड स्टॉक कनेक्ट होता है, हेड स्टॉक में जो गियर होते हैं वो कनेक्ट होता है इलेक्ट्रिकल मोटर के थ्रू। तो जब इलेक्ट्रिकल मोटर ऑन होती है तो इसका गियर ऑपरेट होता है, फिर यहाँ पे स्पिंडल ऑपरेट होता है, और उसकी वजह से ये चक ऑपरेट होने लगता है, मूव होने लगता है। ठीक है ना, वो अपना अलग इशू है, बट दिस इज अ मशीन टूल। ठीक है, दिस इज 2D फिगर, दिस इज 2D फिगर ऑफ अ मिलिंग मशीन। तो सर, हाँ बोलो सर, जैसे कि इस मेटल है उसको दो पार्ट्स में डिवाइड करना, वो भी मशीनिंग कहलाएगा क्या सर? कट करना है अपन को। मेटल की साइज क्या है? जैसे कोई भी जैसे वर्क पीस लिया उसको दो पार्ट्स में डिवाइड करना है तो वो मशीनिंग ही कहलाएगी है उसको अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड करना? भाई मैं आपसे पूछ रहा हूँ इसकी साइज कितनी बड़ी है, कैसा कट करना चाह रहे हैं आप उसको? सीट तो नहीं है मतलब ऐसा? मान लो ये सीट है, सीट ऑपरेशन इज नेवर कंसीडर्ड एज मशीनिंग ऑपरेशन। आप सीट को कट करना जा रहा दो पार्ट, दस पार्ट, जितना पार्ट में कट करना, बट दिस इज सीट मेटल फॉर्मिंग ऑपरेशन। हाँ, यहीं पे यदि हमारे पास एक ब्लैंक है या बिलेट है, बिलेट समझते हो ना, रॉड है, बार है, यदि अपन उसके जैसे आपने सॉइंग की होगी इन द फिटिंग शॉप, आपने एक सॉ इस्तेमाल करके उसको कट किया होगा, तो वो जो ऑपरेशन वो आपने मैन्युअली किया है। यदि उसी टाइप का ऑपरेशन अपन किसी मशीनिंग मशीन के थ्रू करने लग जाए तो फिर वो मशीनिंग ऑपरेशन हो जाएगा। सॉइंग ऑपरेशन इज डन ऑन अ मिलिंग मशीन। ठीक है ना, सिलेटिंग बोलते हैं उसको, कट कर सकते हैं, तो वो मशीन मिलिंग मशीन पर परफॉर्म किया जा सकता है। ठीक है, कट करना भी मशीनिंग ऑपरेशन है, उसमें चिप्स निकलती, बहुत बारीक चिप्स निकलती हैं, वो अपन अभी इससे आगे अपन कंसिडर कर रहे हैं। और कोई डाउट? आगे चलते हैं अपन। ठीक है, नाउ यू कैन सी द कटिंग टूल्स। मैंने यहाँ पे तीन फिगर लिए हुए हैं, एक फिगर है, दिस फिगर इज ऑफ अ सिंगल पॉइंट कटिंग टूल, और वहाँ बाकी यहाँ पर जितने भी मैंने टूल्स आपको दिखाए ऑल दीज आर मल्टी पॉइंट कटिंग टूल्स। अब कटिंग टूल सिंगल और मल्टी पॉइंट कैसे होता है? ये गलत लिखा है बेटा, डाई एंड पंच में सोच डालता हूँ। ठीक है ना, तो इसमें आपको ये जो दिख रहा है ये सिंगल पॉइंट कटिंग टूल है और ये सारी के सारी मल्टी पॉइंट कटिंग टूल है। ये एक्चुअली एक प्रिज्मेटिक बार होती है, इस बार के एक एंड पे अपन ग्राइंडिंग करके बहुत सारे फेस और एज बना लेते हैं। इसमें आपको बहुत सारे नाम दिख रहे होंगे। ठीक है, बेसिकली कैसी रहेगी, ये प्रिज्मेटिक एक क्यूबॉइड रहा होगा जिसका क्रॉस सेक्शन एक स्क्वायर हो सकता है, रेक्टेंगल हो सकता है, उसकी कुछ लेंथ होती है, तो उसके एक एंड पे अपन क्या करते हैं ग्राइंडिंग के द्वारा ये चीज़ें बना लेते हैं। अब इसमें आपको ये चीज दिख रही है साइड कटिंग एज, दिस इज द प्राइमरी कटिंग एज विच परफॉर्म्स मशीनिंग ऑपरेशन। ठीक है ना, जब मशीनिंग होगी मैंने आपको यहाँ पे कुछ वीडियो दिखाऊंगा उसमें आपको समझ में आएगा कि इस एज के अबाउट कटिंग होती है और बाकी चीजें मशीनिंग में मतलब एक्चुअल कटिंग इसके द्वारा होती है, बाकी तो जरूरी होता है यहाँ पे इसको स्ट्रेंथ देने के लिए। ठीक है, ठीक, तो ये सिंगल पॉइंट कटिंग टूल है। अब आप ये दूसरे कटिंग टूल्स आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे कटिंग एज है, इन पे कटिंग एज है, इनमें कटिंग एज हैं, तो ये मिलिंग कटर्स हैं, ये कुछ यहाँ पे एक ड्रिल बिट भी है, इनके ऊपर मल्टीपल कटिंग एजेस होते हैं, इसलिए ये सारे के सारे जो फिगर हैं मल्टी पॉइंट कटिंग टूल के हैं, सिंगल पॉइंट कटिंग टूल का है। ठीक है ना, सिंगल पॉइंट कटिंग टूल इज जनरली यूज फॉर परफॉर्मिंग ऑपरेशंस ऑन अ लेथ मशीन। लेथ मशीन पर जो टर्निंग ऑपरेशन होता है वो सिंगल पॉइंट कटिंग इसके द्वारा किया जाता है, और ये जो कटिंग टूल है ये मिलिंग मशीन पर इस्तेमाल किए जाएंगे। इसमें से वाला जो टूल है दैट कैन बी यूज्ड ऑन अ ड्रिल मशीन, और बाकी के टूल यहाँ पे कहाँ पे इस्तेमाल, मिलिंग मशीन पर इस्तेमाल होंगे। इसमें आपको थ्रेड दिख रही हैं, तो ये किसके लिए इस्तेमाल हो जाते हैं, टैपिंग करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं।
ठीक है ना. सो कटिंग टूल्स आर ऑफ टू टाइप्स, सिंगल पॉइंट कटिंग टूल एंड मल्टी पॉइंट कटिंग टूल. सिंगल पॉइंट कटिंग टूल इज सपोज टू हैव जस्ट वन कटिंग एज और इट विल यूज फॉर परफॉर्मिंग मशीनिंग ऑपरेशन बाय इट्स वन कटिंग एज ओनली. आपको यहाँ पे दो कटिंग एज दिख रहे होंगे, एक ये जिसका नाम लिखा गया है साइड कटिंग एज, दूसरा ये वाला जिसका नाम लिखा गया है एंड कटिंग एज. लेकिन जब मशीनिंग होती है तो प्राइमरीली मशीनिंग सिर्फ इस कटिंग एज के अबाउट होती है. बाकी ये जो सरफेस आपको दिख रही है जिसका नाम फ्लैंक लिखा गया, मेजर फ्लैंक, माइनर फ्लैंक, दिस बट ये वर्टिकल सरफेस है, इसको साइड फ्लैंक भी बोलते हैं, इसको एंड कट एंड फ्लैंक भी बोलते हैं. और ये दोनों वर्टिकल सरफेसेस कैसी होती हैं, स्लांट होती, मतलब इंक्लाइंड होती हैं. ये बाहर की तरफ उभरा होता है, ये अंदर की तरफ दिशा होता है. सो दैट वाइल परफॉर्मिंग मशीनिंग ऑपरेशन दिस सरफेस डज नॉट कम इन कॉन्टेक्ट विद द आइदर विद द मशीन सरफेस और विद द अनकट सरफेस. यदि ये सरफेसेस मशीन सरफेस या अनकट सरफेस के साथ कॉन्टेक्ट में आने लगेंगी तो कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ फ्रिक्शन वहाँ पर होगा, इसलिए हम इनको क्या कर देते हैं, रिलीव कर देते हैं या क्लियरेंस प्रोवाइड कर देते हैं. ठीक है ना. उसी प्रकार से यहाँ की इनकी कुछ डिजाइन अलग प्रकार की होती है. बट यहाँ पे दो प्रकार के कटिंग टूल आपको देखने को मिल रहे होंगे, सिंगल पॉइंट कटिंग टूल एंड मल्टी पॉइंट कटिंग टूल. ठीक है, कोई डाउट यहाँ पे? सर सिंगल पॉइंट का सर जैसे एग्जांपल दे दीजिए सर, एक जैसे क्या है क्या ये जो टूल आपको दिख रहा है, ये टूल इस्तेमाल होता है लेथ मशीन पे, सिंगल पॉइंट कटिंग टूल है पूरा का पूरा. ये जो टूल है ना, ये सिंगल पॉइंट कटिंग टूल कहलाता है. बट बेसिकली यहाँ पे क्या होता है, कटिंग एज होता है, सिंगल कटिंग एज होता है, उसकी वजह से इसका नाम लिखा है सिंगल पॉइंट कटिंग टूल. और इसमें क्या होता है, आप ये जैसे कोई सा भी इसमें फिगर कंसीडर करो, इसमें एक कटिंग एज ये है, एक दूसरा ये है, तीसरा ये है, चौथा, तो इसका मल्टीपल कटिंग एजेस. तो दैट्स व्हाई ऑल दीज फिगर, मतलब जो टूल्स हैं, ऑल दीज आर मल्टी पॉइंट कटिंग टूल्स. ठीक है, ये बेसिक डिफरेंस है. जब क्या होता है, ये मशीन टूल पर अपन लगाते हैं तो रोटेट करते हैं, तो रोटेट करने के दौरान क्या होता है, इनके अलग अलग कटिंग एजेस वर्कपीस के कांटेक्ट में आते रहते हैं, इसलिए मल्टी पॉइंट कटिंग टूल होते हैं. ये सारे के सारे मल्टी पॉइंट कटिंग टूल है. और ये यहाँ पे कैसा है, सिंगल पॉइंट कटिंग. और कोई डाउट? नो सर, डाउट तो नहीं है सर, पर समझ में नहीं आ रहा ये कैसे काटेगा, कैसे मतलब ये सिंगल पीस होता. चलो अभी हाल तुमको एक वीडियो दिखाता हूँ. अपन टर्निंग के लिए मैंने दो वीडियो डाउनलोड कर रखे, उसको मैं आपको शो करता हूँ यहाँ पर. हाँ सर, वीडियो कर दीजिए. सबसे पहले अपन इसको देखते हैं. ये ड्रिलिंग ऑपरेशन है. इसमें आपको एक्चुअली इसमें बायस नहीं देखेगी, लेकिन आपको समझ में आएगा, मैं बताते रहूँगा आपको. देखो यहाँ पे अपन इसको थोड़ा सा पॉज कर देता हूँ मैं यहाँ से करके. ये यहाँ पे ड्रिल बिट लगा जो ऊपर नीचे होता हुआ दिख रहा होगा आपको, ठीक है ना, ऊपर नीचे हो रहा है. तो बेसिकली ड्रिल बिट वहाँ पर रोटेट करता है तो नीचे की तरफ आता है, और यहाँ पर जो वर्कपीस लगा हुआ उस पर वो मशीनिंग करता है. इसमें आपको कुछ फ्लूड भी डालते हुए दिख रहे होंगे, जैसे अपने इसको यहाँ पे स्टॉप करें. सो दिस इज ड्रिल बिट, इट इज मेकिंग अ होल इन दिस वर्कपीस एंड एक्स्ट्रा एक्सेस अमाउंट. अब ये एक्सेस क्यों है, क्योंकि वहाँ पर हमें एक होल चाहिए था, हम होल बनाने जा रहे हैं, तो वहाँ पर जो एक्सेस मटेरियल पड़ा हुआ उसको अपन चिप्स के फॉर्म में यहाँ पे निकाल रहे होते हैं, ठीक है ना. तो दिस ऑपरेशन इज नोन एज ड्रिलिंग, मेकिंग अ होल ऑन अ वर्कपीस इज नोन एज ड्रिलिंग ऑपरेशन. आपको यहाँ पे अलग प्रकार की चिप दिख रही होंगी, और ये जो है एक ट्यूब आई है जिसके थ्रू कटिंग फ्लूइड यहाँ पे डाला जा रहा है. एक्चुअली मशीनिंग के दौरान कंसिडरेबल अमाउंट यहाँ पे हीट जनरेट होती है, तो इस हीट को मूव करने के लिए साथ ही साथ चिप्स को उस कटिंग जोन से बाहर निकालने के लिए यहाँ पे कटिंग फ्लूइड इस्तेमाल होता है, ठीक है ना. तो ये एक छोटा सा वीडियो है जो कि मैंने लिया है यूट्यूब से लिया हुआ है. ठीक, हियर यू कैन सी द ड्रिलिंग ऑपरेशन. You can see chips generated during the drilling operation. यहाँ पे भी chips दिख रही होंगी आपको. हालांकि समझा आ रहा है कि what is feed, penetration, वो अभी आपको नहीं confuse कर रहा हूँ, बाद में समझाऊंगा second lecture में कि what is feed, what is cutting speed. But my purpose is that you should understand what is machining or drilling. Drilling is a kind of machining operation. Making a hole in a workpiece is known as drilling. ये आपको तिरछा दिख रहा होगा वहाँ पे, क्योंकि सरफेस स्लांट थी, यहाँ पे सीधा आपको होल दिख रहा होगा वहाँ पे, ठीक है. एक दूसरा वीडियो अपन और देखते हैं. ये लेथ का है जिसमें टर्निंग ऑपरेशन कराया गया है, ठीक है. यू कैन सी दिस कटिंग टूल.
यहाँ पे एक्चुअली कटिंग टूल तीन प्रकार के होते हैं, जो मैंने आपको फिगर शुरुआत में दिखाया था, दैट वाज फिगर ऑफ अ सिंगल पार्ट कटिंग टूल, बट दैट वाज सॉलिड टूल। सॉलिड टूल क्या होता है, जिसमें पूरी की पूरी बॉडी और कटिंग एज एक ही मटेरियल के बने होते हैं। इस केस में आपको दिख रहा है कि सिर्फ जो कटिंग एज है, ये बेसिकली ये टिप है, इंसर्ट है, जो कि किसी हाई क्वालिटी मटेरियल की बनी हुई है और ये क्लैंप की गई है एक बॉडी पे, सिंगल पॉइंट कटिंग टूल की बॉडी पे, जो कि लो ग्रेड मटेरियल का बना होता है। तो ये कब करना पड़ता है, जब हमको बहुत प्रेश मतलब वो मटेरियल इस्तेमाल करना है कटिंग के लिए, जो एक तो कॉस्टली भी होता है, ठीक है ना, और यदि ये ख़राब हो जाए तो हमारा पूरा का पूरा कटिंग टूल बेकार हो सकता है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे इंसर्ट्स लगा लेते हैं। इंसर्ट ख़राब हो जाता है, हम इंसर्ट को यहाँ पर रिप्लेस कर सकते हैं। यहाँ आपको एक छोटे से माने ये फिगर में आप यह तो वीडियो इसमें आपको दिख रहा होगा कि ये वर्क पीस से लगा माउंट किया गया है और इसकी ये सर्विस यहाँ से तक मशीन हो चुकी है, ठीक है। ये चिप्स रिमूव हो रही हैं, यू कैन सी द चिप्स रिमूव बीइंग रिमूव ड्यूरिंग दिस मशीनिंग ऑपरेशन। ठीक है, यहाँ पे कटिंग टूल ये है, ये सॉलिड टूल है, उस समय वो ये मिलिंग उस वर्क पीस लगा हुआ है, किस पर माउंट किया गया, वर्क होल्डिंग डिवाइस पर रोटेट कर अपने एक्सेस किया वो। तो जो मशीन टूल होती है उसको दोनों पर, ये सीएनसी मशीन का ऑपरेशन है जिसको काफी कॉम्प्लिकेटेड कंटूरिंग मशीन करने जा रहा है, ये कटिंग टूल है। यहाँ पर ये चिप्स रिमूव हो रही है, ये हमारा वर्क पीस है, ठीक है। मैनुअली ऑपरेशन करना काफ़ी डिफिकल्ट होता है, इसलिए कंप्यूटर कंट्रोल मशीन के द्वारा इनको कराया जाता है, ठीक है। सो यहाँ पे अपन को सिर्फ यही समझना है, मैं बंद कर रहा हूँ, कि जो अपनी मशीन रहेगी, ठीक है ना, सबसे पहले मशीनिंग में हमें क्या चाहिए, वी नीड टू हैव अ मशीन वर्क पीस। मशीन टूल इज एबल टू होल्ड द वर्क पीस एंड कटिंग टूल। मशीन टूल शुड प्रोवाइड रिलेटिव मोशन बिटवीन द कटिंग टूल एंड द वर्क पीस, देन ओनली द मशीनिंग ऑपरेशन विल बी परफॉर्म। अब इस स्लाइड में आपको यहाँ पे कुछ फिगर दिख रहे होंगे, एक फिगर दिख रहा होगा जिसमें 8.2345 टाइप्स ऑफ ऑपरेशन यहाँ पे आपको दिख रहे हैं। इसके नीचे लिखा भी है, दिस फिगर इज ऑफ टर्निंग ऑपरेशन विच इज परफॉर्म ऑन लेथ मशीन, दिस फिगर इज ऑफ शेपिंग ऑपरेशन विच इज परफॉर्म ऑन शेपर मशीन, दिस फिगर इज ऑफ ड्रिलिंग ऑपरेशन विच इज परफॉर्म ऑन ड्रिलिंग मशीन, दिस इज ऑफ अ मिलिंग ऑपरेशन, ठीक है, परफॉर्म ऑन मिलिंग मशीन, और ये ग्राइंडिंग ऑपरेशन है जो कि ग्राइंडिंग मशीन पर परफॉर्म किया जाता है। तो मशीन का बेसिक चीज आपको समझ में आई ना, वी विल कंसिडर द टाइप्स ऑफ चिप्स प्रोड्यूस ड्यूरिंग मशीनिंग ऑपरेशन। पहले कंसिडर करो ये वाला फिगर, इसमें स्पष्ट तो चीज आपको दिख रही होगी, तीन नाम यहाँ पे लिखी हुई है, कंटिन्यूस चिप, डिसकंटिन्यूस चिप एंड बिल्ट अप एज, ठीक है ना। तो जब हम जैसे मान लो हम टर्निंग ऑपरेशन कर रहे हैं, एक्चुअली ये फिगर टू डायमेंशनल फिगर है और जनरली जितनी मशीनिंग की थ्योरी अपन समझते हैं, बेसिक मैकेनिज्म ऑफ चिप फॉर्मेशन, वो इसी के द्वारा अपन को समझ में आती है, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो चिप्स आपको निकल रही है जो कि क्वाइल के फॉर्म में होती है, आपने बहुत सारे ऑपरेशन अभी देखे होंगे, वीडियो देखे होंगे, जिसमें क्या हो रहा है, कॉयल के रूप में चिप्स निकलती है, तो ये कंटिन्यूस चिप्स है। कंटिन्यूस चिप्स कम बनती है, उसके दो रीजन होते हैं, एक होता है कि जो वर्कपीस हमारा वो माइल्ड स्टील हो, माइल्ड स्टील जैसा कुछ हो, और कटिंग पैरामीटर्स हो, कटिंग स्पीड, फीड, डेप्थ ऑफ कट। आज मैं आपको कन्फ्यूज नहीं करता हूँ क्योंकि आप समझोगे नहीं। तो कभी कोई इस प्रकार की चिप्स निकलती है जिसकी लंबाई ज़्यादा होती चली जाए तो वो कंटिन्यूस चिप है। डिसकंटिन्यूस चिप्स वो होती है जो छोटे छोटे टुकड़ों के रूप में निकलती है। तो नॉर्मली जब अपन ड्रिलिंग करते हैं तो उसके इसमें कंटिन्यूस चिप्स प्रोड्यूस होती हैं, कहीं पर जाके डिसकंटिन्यूस चिप्स भी प्रोड्यूस हो सकती है, लेकिन जब मिलिंग ऑपरेशन करते हैं, ग्राइंडिंग ऑपरेशन करते हैं, तो हमेशा अपन को डिसकंटिन्यूस चिप्स ही प्रोड्यूस होती है, छोटे छोटे टुकड़ों के रूप में वहाँ पे निकल के आती है। लेकिन यदि हम टर्निंग करते हैं तो उसके इसमें कंटिन्यूस चिप्स यहाँ पर प्रोड्यूस होती है। एक नाम यहाँ पर लिखा गया है बिल्ट अप एज, लेकिन इसका सही नाम होता है कंटिन्यूस चिप विद बिल्ट अप एज। होता क्या होता है कि जब मशीनिंग पैरामीटर अपन ऐसे ले लेते हैं कि यहाँ पे कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ हीट जनरेट होने लगती है, तो चिप्स का कुछ पोर्शन इस टूल के साथ यहाँ पे बेल्ड होता रहता है, हल्का पोर्शन इसके आगे चिपक जाता है, क्योंकि यहाँ पे कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ हीट जनरेट होती है जो कि कटिंग जोन है, और उस जोन में टिप और ये वर्क पीस कॉन्टैक्ट में रहते हैं, तो वर्क पीस का हल्का सा पोर्शन कुछ मॉलिक्यूल्स वहाँ पे माइग्रेट होते हैं और कटिंग टूल के साथ अधेयर हो जाते हैं, ठीक है। कई बार वो यहाँ पे इकट्ठे होते रहते हैं, बाद में वो टुकड़े टूट के इसके साथ में कटिंग टूल के ऊपर भी आ जाते हैं और मशीन सरफेस पे भी आ जाते हैं। तो ये जो केस आता है ये कंटिन्यूस चिप्स के साथ ही आता है। तो बेसिकली अभी यहाँ पे दो चिप्स हैं, कंटिन्यूस चिप्स एंड डिसकंटिन्यूस चिप्स। कंटिन्यूस चिप्स में दो टाइप हो गए,
एक तो कंटिन्यूस चिप हो गया नाम और दूसरा कंटिन्यूस चिप्स विद बिल्ट अप इज। इस दूसरे फिगर में आप यहाँ पे चार प्रकार के नाम देख सकते हो। तो ये जो पहला फिगर है वो डिसकंटिन्यूस चिप्स का है जिसमें कि छोटे छोटे टुकड़े रूप में निकल रहे हैं, फिर कंटिन्यूस चिप है और ये है कंटिन्यूस चिप विद बिल्ट अप इज, जहाँ पे हल्के से आपको ये मटेरियल डिपॉजिट दिख रहा होगा मशीन सर्फेस के ऊपर, उसी प्रकार से चिप्स के साथ में भी। और ये है नॉन होमोजीनियस चिप्स जो कि बनती का, इसका नाम है नॉन होमोजीनियस चिप्स जो कि कब बनती है, जबकि अपन उसको मशीन करते हैं, इसको मशीन करते हैं कंपोजिट मटेरियल को। ठीक है, तो यहाँ पे अब यदि आपको कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हो, क्योंकि अब टाइम खत्म होने जा रहा है। ठीक है, व्हाट इज मशीनिंग, व्हाट इज कटिंग टूल, व्हाट इज चिप, ठीक है ना, इनके बारे में आपको कोई पूछना तो पूछ सकते हो। सर बोलो। सर जब ड्रिलिंग करते हैं तो उसमें कटिंग फूट डालती है अलग से? सर सभी में डालना पड़ता है, कटिंग टूल का, कटिंग फूट का इस्तेमाल सारी मशीनिंग ऑपरेशन में होता है। लेकिन लेथ में तो सर उसमें करते नहीं, वैसा आप वीडियो में बता रहे थे। आपने भाई करते हैं, हर मशीनिंग ऑपरेशन में होता है, क्योंकि वो क्या करता है हीट को कैरी करके ले जाता है, मशीनिंग जोन से बाहर ले जाता है।